दोस्तों, लड़की अपने पुलिस वाले पति के साथ हॉस्पिटल जा रही थी। तभी अचानक से अंधे भिखारी का डंडा उसकी पेट पर लग जाता है और लड़की का पेट पर लगाया हुआ बलून फूट जाता है। तो लड़की तुरंत दूसरे बलून में हवा भरकर अपने पेट पर लगा लेती है। ये सब करते उसे एक आदमी देख लेता है और पास आकर उसके पति को सब बता देता है। तब लड़की अपने पुलिस वाले पति से कहती है कि मुझे बच्चा नहीं चाहिए, इसके लिए मैंने ये सब नाटक कर रही थी। आगे ये आदमी अपनी पत्नी के साथ जो किया वो देखकर आपकी आंखें बाहर आ जाएंगी। वो देखने से पहले एक पिता ही है जो अपने बच्चे को बड़ा करने के लिए रात दिन मेहनत करता है। तो आज उस पिता के लिए वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट में लव यू पापा लिखना। तो दोस्तों, लास्ट में ये आदमी अपनी पत्नी को समझाने के लिए घर लेकर चला जाता है।